नमस्कार दोस्तों, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल प्रेस टू लीव मेकर। दोस्तों, आज हम आपके लिए लेके आए हैं कि आप कैसे एक पक्के जुगाड़ से एक अपने गेट का कुंडा बना सकते हैं। इसमें आपको क्या चाहिए कि आपको एक सरिया लेना है, उसे ऐसे आकार में आपको मोड़ लेना है। साथ में आपको एक दो पत्तियां लेकर जिनको राइट एंगल जोड़कर उनके बीच में एक पिन लगा लेनी है, और जो उस एस को एक वाशर के साथ उसके साथ उसको जोड़ देना है, या उसे डायरेक्ट भी आप जोड़ सकते हो। और दूसरी तरफ आपको अपने गेट के अंदर एक छोटा सा होल करके उसमें एक नट लगा देना है स्प्रिंग के साथ। तो इस तरह से आप अपने गेट का जुगाड़ बना सकते हो, जिसे गेट का कुंडा है। यदि आपको वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। धन्यवाद।